देखिए दोस्तों, ये है लूकास का M14 सेल्फ स्टार्टर होता है इसको, जो ट्रैक्टर, हाई ट्रक, फॉर्कलिफ्ट बहुत सारी जगह में ये यूज़ होता है। जो हमारे पास रिपेयर होने के लिए आया था, तो इसमें तो फिलहाल हम सर्विसिंग किया खाली। लेकिन इसमें एक्चुअली प्रॉब्लम यही था, जब खोलेंगे तो आप देखिएगा आर्मेचर में जैसे दागी आया हुआ था। तो एक्चुअली पार्टी बोल रहा था सेल्फ लोड ले रहा है, क्योंकि ऐसे तो कुछ दिक्कत मिला नहीं। तो इसीलिए हम क्या किया, देखिएगा आर्मेचर को जो कम्यूटेटर है उसको मेसरिंग कर दिया, क्योंकि उसमें कार्बन ठीक से नहीं चल रहा था, बराबर लेवल में नहीं चल रहा था। तो मेसरिंग करने के बाद तो एक चीज़ देखिएगा, उसमें माइका को बढ़िया से उसका घाट बनाना है, माइका काट के थोड़ा सा डाउन करना है। कॉपर ऊपर होना चाहिए, माइका नीचे जाना चाहिए। तो कभी भी अगर आर्मेचर को मेसरिंग कीजिएगा तो माइका को, आर्मेचर का घाट बहुत माइका काटना पड़ेगा, घाट बहुत अच्छे से करना पड़ेगा। तो फिलहाल तो हम सर्विसिंग करके सेल्फ टेस्टिंग कर लिया, आप लोग को टेस्टिंग देख चुका है यार, सेल्फ बिल्कुल परफेक्ट हो रहा है। तो इसमें खाली हम एक कम्यूटेटर मेसरिंग कराए। वीडियो अगर अच्छा लगा तो जरूर लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। नया फ्रेंड हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। थैंक यू।